हाँ फैसल, क्या हुआ? वो उस दिन जो मसला हुआ था, हम लोग रोड पे खड़े हो गए थे, गाड़ी बंद हो गई थी अचानक, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह छोटा सा मसला निकला। तो कैमरामैन थोड़ा आगे आ, तुझे मैं बताता हूँ। अच्छा, ये जो है ना, इसका रिले फ्यूल पंप का, ये आफ्टर मार्केट है, ठीक है। तो हुआ ये कि ये जो वायरिंग ना, यहाँ पे ये देखे, ये गर्म होके इसका फ्यूज़ जल गया, ठीक है। तो बहुत नॉर्मल सी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह फ्यूल पंप नहीं निकला। ये जी हमने फ्यूल पंप का ये अब्दुल कलाम, अच्छा, फ्यूल पंप का फ्यूज़ लगा दिया, ठीक है। ये जी ये देखो, ठीक है। हाँ भाई, स्टार्ट करो। और ये